अपने परचमों की बाहर में इसका ख्याल करेगा कि ये अपने मोहसनों का कैसे इस्तेमाल करता है तो मेरी और आपकी एम के सीनियर डिप्टी कन्वीनियर जनाब डॉक्टर फारूक सत्तार भाई से गुजारिश करूंगा कि वो आए और इधारे आए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर-रहमान अर-रहीम इंतहाए काबिलए एहतराम अराकी ने रास्ता कमेटी एमजीएन पाकिस्तान मेरे अराकी ने मरकजी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी टाउन सरजानी के जमेनार तहरीकी साथियों और यूसी टू यूसुफ गोट रहीम गोट और नासरी गोट से ताल्लुक रखने वाली मेरी तहरीकी बहनों और बेटियों मेरे भाइयों बेटों और बुजुर्गों मीडिया के दोस्तों Assalamualaikum. आपके इतने कुरजोर जवाब से ये बात सरजानी टाउन से बाहर निकलकर सुपर हाईवे से होती हुई हैदराबाद सक्कर कश्मीर और सिंध से निकलकर पंजाब और इस्लामाबाद तक पहुंची है और ये नतीजा इस्लामाबाद लेकर पहुंची है ये एन ए टू फोर्टी फोर पी एस एक सौ सत्रह और पी एस एक सौ सो सोलह से भारी अक्सरियत के साथ कामयाब हो गई है मुझे मालूम है कि इंतखाबात की सरगर्मिया बहुत तेजी से आगे बढ़ रही हैं बड़ी गर्म जोशी के साथ कारकुनान और एम एम के हामी बहने बेटिया मेरे भाई और बेटे पतंग की हरमत को कायम कायम करने के लिए और जो हमारी अजमत है उसे बहाल करने के लिए इंतबाब दो हजार चौबीस आठ फरवरी को वो ये समझते हैं कि इन जब आसमान पतंग से भरा होगा तो हम गुजश् पंद्रह सालों से जिस गुलामी का दौर जबरदस्ती हमें पहनाया गया हमारे बच्चों को उनके जायज हक उनके रोजगार से महरूम किया गया हमारा कोटा सिस्टम में भी जो कोटा था वो चाली धोमी साइज बनाने वालों को दे दिया गया हमारे बच्चों को नौकरियों से महरूम किया गया तो ये तय है इनशा कि दो हजार चौबीस बहुत सारे ताले खुलेंगे पतंग आसमान पर बुलंद होगी और रोजगार तालीम सेहत सड़कें और बुनियादी सहूलत पानी निकासी आप गैस की लोड शेडिंग बिजली की लोड शेडिंग इन ताला इन तमाम के खिलाफ इन ताला बहुत जल्द ये यकजहती ये इतिहाद ये यूनिटी इन ताला इन तमाम मसाइल से कराची सरजानी, टाउन और सिंध के शहरों के महरूम और मजलूम आवाम को हमेशा हमेशा के लिए निजात दिलाएगी दी ताला ये हमारा वादा है ये एम क्यू एम पाकिस्तान जो एक नई एम क्यू एम है एक असलाती एक रीब्रांडेड एम क्यू एम है वही एम पी एम के मिडिल क्लास एक, एक आम लोगों की एम एम है दोबारा नए सिरे से इसे आम लोगों की एम एम बनाने के लिए खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई मुस्तफा कमाल भाई और हम सब मिलकर इन शे वही एम पी एम बनाएंगे जो आवाम के उमंगों की तर्जुमान हो जो आवामी जमात हो जिस जो के लोगों के दिलों में तरक्की हो मुझे मालूम है सरजानी का वोट बैंक बहुत कम है आबादी बहुत ज्यादा है हमें आइंदा यहाँ वोटर्स के रजिस्ट्रेशन पर भी तवज्जो देनी है नए वोटर्स भी बनाने हैं मुझे ये भी मालूम है कि मैं जितनी पुरजोश तकहर कर लूँ मैं जितना शोर लगा लू लेकिन तालियां बहुत कम बजेंगी उसकी वजह यह है कि मौसम बहुत सर्द है खून की है लोग इस तरह हाथ बांध कर बैठे हुए है। हैं मुझे मालूम है लेकिन ये तालियां मैं जो कह रहा हूं मेरे लिए ना बजाए लेकिन उनके लिए बजाए जिनको हमें उनकी औकात याद दिलानी है जिन्हें उन्हें बताए इतनी सर्दी में एक यूसी और वहाँ इंत दफ्तर का इफ्ता कॉनर मीटिंग का नाम नहीं इज्तम का नाम नहीं एक जलसे का समय है तो फिर आए सितम्बरों को बताते हैं कि इधर आज सितंबर हुनर आजमाए इधर आज सितंबर हुनर आजमाए तुम तीर आजमा हम जिकर आजमाए मैं जितने शेर आज पढ़ रहा हूँ जब इन शाह यहाँ कोई बड़ा इंतजामी जलसा हुआ तो मैं यहाँ की बेटियों और बेटों से पूछूंगा कि उन्होंने कितने शेर याद किए इधर आज सितम्बर गुना राज कुत्ती राज हम जगह राजमाए, और बता दें कि भाई ये बानिया ने पाकिस्तान की औलादे हैं यहाँ पूरे कराची से लोग हिजरत कर कर आए हैं मुसीबत सदा है परेशान है उसके बावजूद सब्र हाथ से नहीं छोड़ा लेकिन अगर इसी तरह इनके सबर को आजमाया गया इसी तरह इनकी आजमाई शो को कायम रखा गया तो फिर एक वक्त आ सकता है एक वक्त आ सकता है कि ये टाउन है लेकिन एक टाउन है लेकिन एक देहात से बदतर हालात हैं। सड़कों की हालत यहाँ लोगों के मसाइल मसाइ और जब बारिश हो जाए तो अल्लाह की पनाह मैं कई मरतबाया बारिशों में आया हूँ और इतने इतने पानियों में उतर कर बस्तियों का विजिट किया दौरा किया पूरी कोशिश की के पानी के निकासी का इंतजाम हो तो आए ये तय करें कि सर उठा कर चलना है या सर झुका कर चलना है बताएं भाई सर उठा कर चलना है या सर झुका कर चलना है सर उठा कर जीना है या सर झुका कर जीना है ये फैसला करना है आज हमें बस भाई बस ज्यादा बात नहीं शाह साहब ये जो शाह सारे शाह कभी फला शाह कभी फला शाह कभी फला शाह हमारी तकदीर में लिख दिए गए हैं मसरू अक्सरियत आबादी की हमारे सरों पर मुसलत कर दिए गए हैं है ताला पंद्रह साल की करप और बदतरीन हुक्मरानी का खात्मा होगा इन शाह नए दौर का आगाज होगा हमारे बच्चों को इज्जत के साथ जीने का रोजगार मिलने का सर छुपाने का एक साहिबान इन अल्लाह हर एक के मुकद्दर में होगा मेरी बहनों मेरी बेटियों मेरे भाइयों मिसाल बहुत आसान और साजा सी है हमारी जो यज्ञ और इतिहाद की ताकत है वो बिल्कुल उसी तरह है कि हमारे मसाइल और इख्तियार जब हमारी बेटी या हमारी बहन का अखद होता है शादी होती है तो सलामी में हम दामाद को और अपने को अगर घड़ी देते हैं घड़ी और वो घड़ी अगर जेब में रखी हुई हो तो उस घड़ी का क्या फायदा वो घड़ी हाथ में होनी चाहिए नजर आनी चाहिए तो ये वक्त आ गया है कि जो हमारी ताकत की घड़ी है जो हमारी यजहती और इतहाद की घड़ी है हमने पिछहत्तर साल के पाकिस्तान की सियासत का जायजा लिया और उसके बाद ये तय किया कि इस कियाते और मराते हमारी जूतियों की नोक पर इकतदार मराते फिजारते हमारी जूतियों की नोक पर हमें यही चलाऊंगा मैं घरेलू सनतों का जाल चाहिए सरजानी टाउन में हमें यहाँ पर तालीमी इदारे चाहिए ये एक डिस्ट्रिक्ट से कम नहीं इसकी आबादी हमें यहाँ एक टाउन के लेवल का अस्पताल चाहिए एम क्यू एम ने ये तय किया है कि अगर औरंगी टाउन में हमने अस्पताल दिया बलिया टाउन में अस्पताल बनाया तो सरजानी में भी एक अस्पताल बनना चाहिए इन हमने तय किया यहाँ कॉलेज तालीमी इदारे और जामियात कायम होनी चाहिए तालीमी इदारों का झाल बिछना चाहिए और ये सियासत खत्म होनी चाहिए हमारे जो इदारे हैं रियासती इदारे हमारे आनी इधारे आज सुप्रीम कोर्ट इस बात को तय कर रही है कि भाई पाबंदी जो लग रही है वो होनी चाहिए या पांच साल की होनी चाहिए कितने लोगों का मसला है ये कितने लोगों का मसला है मुट्ठी भर चंद लोगों का मसला है और पूरी तोनाई वसाइल वक्त इस बात को तय करने में लग रहा है कि भाई ये पांच साल की पाबंदी हो या ता उम्र का ता हयात पाबंदी हो पूरा वक्त इसमें लग रहा है जरूरत किस बात की है कि ये 25 करोड़ आवाम कैसे जिंदगी जिएंगे पानी के मसाइल कैसे हल होंगे निकासी आग उबलते कटर ट्रांसपोर्ट का मसला बीस बड़े शहरों में कराची का दुनिया में छठा नंबर कौन सा नंबर है छठा नंबर है और छठे नंबर के शहर में कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं ये मुश्किल से ग्रीन लाइन बनी है लाहौर में ऑरेंज ट्रेन और हमारे पास सफेद ट्रेन भी ना हो ये ना इंसाफी है ये ज़ुल्म है और ये मसाइल कैसे हल होंगे सात सालों तक हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया मजबूत मरकज मजबूत इस्लामाबाद मजबूत पाकिस्तान की जमानत फिर कहा कि इससे काम नहीं चला हालात नहीं बदले आवाम के मसाइल हल नहीं हुए तो कहा कि मजबूत सूबे मजबूत पाकिस्तान की जमानत है पंद्रह सालों से एक और ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया मजबूत सूबे अठारहवी तरवीम से भी लोगों के मैं जिंदगी आलाते जिन्दगी नहीं हुए एम क्यू एम ने एक फार्मूला निकाला गीदर संगी सौ सुनार की एक एम क्यू एम की सौ सुनार की एक लोहार की और वो क्या है मुकम्मल मकामी खुद मुख्तारी मुकम्मल मुकम्मल मकामी खुद मुख्तारी जो बल्दिया इदारे हैं सारे स्कूल कॉलेज मेयर के पास टाउन और डिस्ट्रिक्ट के चेयरमैन के पास होने चाहिए इसी तरह छोटी सनतें इसी तरह ट्रांसपोर्ट कम्युनिटी पुलिस इसी तरह लॉ एंड ऑर्डर इसी तरह तालीम सेहत बी एच यू टाउन लेवल के अस्पताल डिस्ट्रिक्ट लेवल के अस्पताल मेयर के अंडर में हो एक आसान मिसाल पचास हजार स्कूल हैं सिंध में ग्यारह हजार स्कूल गोस्ट स्कूल है स्कूल नहीं है तनखाए ली जा रही है वेरो जागीरदारों के समल में जो घोड़े हैं उनको पाला जा रहा है उन्हें वो पैसे दिए जा रहे हैं ग्यारह हजार हाँ स्कूल बहुत स्कूल हैं और उसके बाद बाकी जो स्कूल बचे एक वजीर आला मेरी बहनों मेरी बेटियों मेरे भाइयों मुझे ये बताओ कि क्या एक वजीर आला एक वजीर तालीम पचास हजार स्कूलों को देख सकता है असाजा है या नहीं तलबा और तालब है या नहीं वहाँ पानी है निकासी आव है टॉयलेट है नहीं है मुझे बताए किताबें हैं बच्चे पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे और कैसे हैं ये क्या एक वजीर अला एक वजीर तालीम इन सारी बातों को देख सकता है मैं कहता हूँ ये कराची का मसला नहीं ये लाड़काना का मसला भी है ये नवाब शाह का मसला भी है नवाब देखभाल करे लाड़काना देखभाल करे और चार साल के बाद जब वो मेयर आवाम में जाए तो उसका घरे बांध पकड़े और कहे दो हजार स्कूल थे तुमने दो हजार स्कूलों में क्या किया प्राइमरी को सेकेंडरी बनाया सेकेंडरी को कॉलेज बनाया कॉलेज को यूनिवर्सिटी बनाया या नहीं बनाया ये सवाल होने चाहिए दुनिया ने जैसे तरक्की की हम अनोखे नहीं हमें भी वही तरीका अपनाना होगा जो शिरकती और शमूलियती ज़मूरियत का है और वो उसी वक्त होगा जब इकतदार और वसायल आवाम की दहलीज तक पहुँचे आवाम फैसलों में शामिल हो लोग पॉलिसी में शामिल हो मेरी बहनें मेरी बेटियां पॉलिसी में शामिल हो आखरी इस का रियाजी का एक सवाल जितने बच्चे बेटियां और बेटे बैठे हैं उनसे कि भाई कराची पाकिस्तान का आधे से ज्यादा टैक्स देता है कितना देता है जरा बताएं साठ फीसद सत्तर फीसद टैक्स कराची देता है जो रुपयों में कितना होता है चार हजार अरब रुपए कितना अब ये याद रखना कितना टैक्स कराची देता है चार हजार अरब रुपए और उसके बदले कराची को कितना मिलता है चालीस अरब एक फीसद की खैरा कितना मिलता है हमें मरकज से इस्लामाबाद से कितनी खैरात मिलती है कितनी खैरात मिलती है चालीस अरब और हम देते कितना है हम देते कितना है चार हजार अरब मिलता चालीस अरब अगर कराची की आबादी कम कम पूरे मुल्क का दस फीसद है तो कम अज कम चार सौ अरब रुपए हमें मिलने चाहिए खुदा की कसम अगर पांच साल तक चार सौ चार सौ चार सौ चार सौ और चार सौ अरब ये दो हजार अरब रुपए हमें पांच साल तक मिले तो उसके बाद खुदा की कसम हमें ये पैसा ना मिले मरकज से अगर दो हजार अरब हमें पांच साल तक मिले तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ बड़े वसूम और एतम से कहता हूँ दो हजार अरब पाँच साल में हमें दें चार सौ अरब सालाना दें तो हम इतनी तरक्की करेंगे चार हजार अरब की बजाय तुम्हें हर साल पाँच हजार अरब छह साल तुम्हें हम देंगे इन ये हमारा तुमसे वादा है जी अब मैं बच्चों से ये सवाल पूछूंगा कितना टैक्स देते हैं हम पूरा बताए चार हजार अरब हमें मिलता कितना है चालीस अरब मिलना कितना चाहिए चार सौ अरब शकील भाई जिन बेटियों और बेटों ने सही जवाब दिए हैं तो क्या जुनेद भाई और आपकी तरफ से उन बेटियों और बेटों के लिए मैं मोटरसाइकिल के इनाम का ऐलान कर दू कर दू है चले अच्छा मोटरसाइकिल तो इलेक्शन के बाद दे ही देंगे इन क्या आज इन बच्चियों को कोई आइसक्रीम आप सब लोग मिलकर खिला सकते हैं सबकी है? बात इन बच्चों को बेटियों को सर्दी है लेकिन हम इस सर्दी में भी हर चैलेंज को कबूल करेंगे और डेढ़ लाख वोट कहा कि डेढ़ लाख वोट है मैंने कहा भाई दो लाख तो मेरी बहनें और बड़िया बैठी हुई है तो डेढ़ लाख को तो यही काउंट हो गया भाई ऐलान करें ऐलान करें एन ए टू फोर्टी फोर पतंग की और एम की हुई और जो मेरी निगाहें सरजानी और कराची की सीटों पर लगा रहे हैं सिर्फ महाजिर लिबास अपने नुमाइंदे में उतार कर उतार कर मेरी बहनों बेटियों भाइयों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं मैं उनके लिए एक शेर पढ़ूंगा पहले एक शेर इधर आज सिकमकर अब मैं दूसरा शेर पढ़ता हूं आप समझ जाइएगा किसके लिए है कि तीर पे तीर चला। चलाओ तीर पे तीर चलाओ तुम्हें डर किसका है मेरी जान समझ गए होंगे आप तीर पे तीर चलाओ तुम्हें डर किसका है मेरी जान अरे दिल किसका है जिगर किसका है मेरी जान तीर पे तीर चलाओ उनके तीर खत्म हो जाएंगे, हमारे सीने खत्म नहीं होंगे इंशाल्लाह ताला। क्या ख्याल है अब आखिरी दो शेर पढ़ दो आखिरी दो शेर सर्दी है खुलती है हवा चल रही है लेकिन हम भी कैसे दीवाने लोग हैं वहा मुल्क बनाया जो हमारी जमीन नहीं थी वहां मुल्क बनाया अरे मेरे अस्ताद की कुर्बानियों का सबने समर पाया है क्या कहा मेरे अस्ताद की कुर्बानियों का सबने समर पाया है रात सोए हुए लोगों ने सुबह वतन पाया है अब ये इशारों किनाइयों में मखमल में लपेट कर हम धुनाई कर रहे हैं उनकी जिन्होंने पिछहत्तर सालों से हमारी धुनाई की थी अब तुम्हारी बॉलिंग है हमारी बैटिंग पचहत्तर सालों से पिछत्तर सालों से हम बॉलिंग कर रहे थे फील्डिंग कर रहे थे अब हमारी बैटिंग है दोस्त अब हमारी बारी है तो नाला जो चराग रोशन किए जो लोगों का खरोश और उनका जज्बा है है वो इसी तरह है कि खरो कर मेरे मचल रही है हवा क्या कहा चराग देख कर मेरे मचल रही है हवा कई दिनों से बहुत तेज चल रही है हवा कई दिनों से बहुत तेज चल रही है हवा और बना रहे थे जो किस्से मेरी तबाही के बना रहे थे जो किस्से मेरी तबाही के उन्हें कुछ खबरी थी कि रुख बदल रही है हवा कि रुख बदल रही है हवा आज इंतबात तो हो लेकिन सिस्टम खत्म होना चाहिए एक एहतसाफ तो भी होना चाहिए गुजस्ता 25-25 सालों से जो मुकदमा करप्शन के हैं बड़े रोज जागीरदारों मारूसी सियासत करने वालों के खिलाफ अब उनका फैसला होना चाहिए सिस्टम की मुकम्मल बे होनी चाहिए ये नहीं तरह आधा बटे स्मगलिंग मुकम्मल खत्म हो अफगान ट्रांसिट ट्रेड मुकम्मल खत्म हो जो मेरे यहाँ मसीह भाई, जो मेरे चुने जो बरादरी के भाई और बहने और जो मेरे और कौन सी बरादरी मे बरादरी मे बरादरी मलक मलिक बरादरी की बहने बेटियां भाई और बेटे यहां पर बैठे हैं ये हम चंद सालों से ये दावा कर रहे हैं ये देख रहे हैं उसकी तबीब का वक्त आ रहा है आठ फरवरी हमारी जिंदगी में एक नया सूरज लेकर आएगी हमारा ये यकीन है जिस तरह पाकिस्तान बनाने के लिए आबादा खड़े हुए उन्हें यकीन था कि हम खड़े हुए तो पाकिस्तान बनेगा उन्हें यकीन था हमें भी यकीन है कि अगर यह पाकिस्तान सबका है तो हमारा भी है और अगर हमारा नहीं तो फिर खुदा की कसम ये किसी का भी नहीं अगर ये हमारा नहीं एक आखिरी शेर बाकी इन शा कि कुछ देर की खामोशी है कुछ देर की खामोशी है देर की है, फिर शोर आएगा अरे तुम्हारा सर वक्त आया है हमारा तो आएगा पाकिस्तान पाकिस्तान फाइंदाबाद सरजानी टाउन फाइदाबाद बस सलाम बहुत बहुत शुक्रिया बहुत सारे